दोस्तों, एक पांडा हाथ में फावड़ा उठाकर बांस काटकर गठरियों में रखने लगा। महीनों की मेहनत से उसने इन पेड़ों को पाला था और गांव के दूसरे जानवरों को बांस बेचने का सपना देखा था। अचानक जमीन जोर से कांपने लगी। एक बड़ा हाथी खेत में घुस आया। रुको, यह मेरी मेहनत है, पांडा चीखा, पर हाथी ने कोई ध्यान नहीं दिया और बांस के पेड़ों को कुचलता गया। पांडा फिर हाथी से लड़ने की कोशिश करता है, पर हाथी की सूंड की मार से हवा में उछलकर गिर जाता है। पांडा तुरंत जंगल पुलिस स्टेशन फोन कर सारी बात बताता है। तेंदुआ अपनी पुलिस टीम के साथ खेत का मुआयना करता है और पांडा को हिम्मत देता है। तेंदुआ पुलिस फिर हाथी के घर जाती है, जहां हाथी मौज फरमा रहा होता है और उसे गिरफ्तार कर लेती है। पांडा मजे से अपना बांस खाता है। ये क्या, आपने अभी तक इस पांडा के लिए एक भी लाइक नहीं किया।